بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والرسل محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق اللہ العظیم. شہنشی پر تشریف فرما. ہندوستان کے آفتاب و مہتاب اور شہر پٹنہ کے اہل علم و دانش, آج کا یہ دن اور گزشتہ روز سے جو سلسلہ چل رہا ہے, اہل قلم کا ایک کارواں اس خطے میں اس علاقے میں فروکش ہے, اور بہار کی ایک محسن شخصیت حضرت مولانا سید نظام الدین صاحب علیہ الرحمہ کے کارنامے اور ان کے کارہائے خیر کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. اپنے بزرگوں کا احسان ماننا اور ان کی خوبیوں کو زندہ رکھنا, یہ ایک مہذب اور تہذیب یافتہ قوم کا طریقہ کار رہا ہے. حاضرین گرامی, مختلف عنوانات پر خطابات کیے گئے, میں دو نکات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات, جو ہماری نسل نو ہیں, نوجوان علماء ہیں, مدرسوں کے فارغین اور انٹلیکچوئلس ہیں, انہیں ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کا تعلق جس سرزمین سے ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے بڑی خوبیوں سے نوازا ہے, اور اگر آپ ہندوستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں, تاریخ کی ورق گردانی کریں تو اندازہ ہوگا کہ اس ملک میں جتنی اسلامی ملی دینی اہم ترین تنظیمیں, ادارے اور تحریکیں وجود میں آئی ہیں, ان کے وجود اور نمود میں بہار کے سپوتوں کا کلیدی کردار رہا ہے. آپ جانتے ہیں کہ اس ملک کی سب سے قدیم تنظیم جمعیت العلماء ہے. اس جمعیت العلماء کے خاکہ ساز اور اس کو وجود اور نمود بخشنے والی جو شخصیت تھی, وہ مفکر اسلام حضرت مولانا ابو المحاسن محمد سجاد تھے. ان کی آرزو تھی کہ علماء اور اہل علم کا ایک کارواں بنایا جائے, اور وہ کارواں کسی خطے اور کسی خاص دائرے سے تعلق نہ رکھتا ہو, بلکہ وہ ہندوستان کے کونے کونے کی نمائندگی کرتا ہو, ہر مسلک و مشرب کی نمائندگی کرتا ہو. لیکن جب انہوں نے یہ تصور اور خاکہ پیش کیا, بعض وجوہات کی بنیاد پر اسے قبول نہیں کیا گیا. چنانچہ انہوں نے جمعیت العلماء بہار کی بنیاد رکھی, اور اسی کی توسیع شدہ شکل وہ ہے جسے آپ جمعیت العلماء ہند کی شکل میں دیکھتے ہیں. یہ وہ تنظیم ہے جس نے ہندوستان کی تاریخ میں ماقبل آزادی میں ایک بڑا اہم کردار ادا کیا, اور مولانا ابو المحاسن سجاد کی جو فکر تھی اسی سے خوشہ چینی کرتے ہوئے اس نے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا. ہندوستان کی جو ممتاز اسلامی تحریکات ہیں, ان میں ایک اہم ترین تحریک آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ہے. یہ تحفظ شریعت کا سب سے معتبر کارواں ہے, یہ امت کے اتحاد کا عنوان ہے, یہ اس ملک میں مسلمانوں کے وجود کی ضمانت دیتا ہے. اس ادارے کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں, میں گزشتہ کل حضرت مولانا نظام الدین کے خطابات کو کل رات پڑھ گیا. اس کتاب میں لکھا ہے کہ اسی پٹنہ اور عظیم آباد اور پھلواری کے ایک انتہائی خستہ حال عمارت میں حضرت مولانا قاضی مجاہد الاسلام قاسمی رحمہ اللہ بیٹھے تھے, حضرت مولانا نظام الدین علیہ الرحمہ تھے, اور یہاں کے بیت المال کے انچارج تھے مولانا سراج صاحب, یا اس طرح کوئی نام تھا. ان کا کام تھا روزانہ آنے والی خبروں کا ٹرانسلیشن کر کے بتایا جائے. چنانچہ متبنہ بل کے حوالے سے تفصیلات آئی, اور عمارت شریعہ کی اس بوسیدہ عمارت میں بیٹھ کر اس پر تذکرہ اور تبصرہ ہوا. حضرت مولانا نظام الدین صاحب اور حضرت مولانا قاضی مجاہد الاسلام قاسمی رحمہ اللہ نے
उस उनवान के हवाले से अपने ऑब्जेक्शन और अपने एतराजात और नुकात को कलमबंद किए और फिर अमीर शरीयत हज़रत मौलाना मिन्नतुल्ला रहमानी की खिदमत में हाजिर हुए और जाकर उनको बताया और उनसे बातें की और उन्होंने क़ारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह के नाम ख़त लिखा। इस तरीके से एक अजीम इस्लामी तहरीक और तंजीम की बुनियाद रखी गई जिसका सेहरा अहले बिहार के सर जाता है। और आइए मैं आपको और तहरीकों को की तरफ ले चलता हूँ। इस मुल्क में फ़िक़्हे इस्लामी, इज्तिमाई इज्तिहाद, असरी मसाइल को हल करने के लिए जो सबसे मुमताज़, बावक़ार और बाएतबार इदारा कायम किया गया जिसकी मिसाल पाकिस्तान और अफगानिस्तान तक में नहीं मिलती है और आलम अरब उसकी तहकीकात को दादे तहसीन पेश करता है, उस इदारे का नाम है मजमाउल फ़िक़्हिल इस्लामी, इस्लामिक फ़िक़्ह अकेडमी इंडिया। इसके बानी हज़रत मौलाना काजी मुजाहिदुल इस्लाम कासमी रहमतुल्लाह थे, हज़रत मौलाना मिन्नतुल्लाह रहमानी उसके सरपरस्तों में थे, मुफक्किर इस्लाम हज़रत मौलाना अलीमिया नदवी की सरपरस्ती में ये कारवा चला था और हज़रत मौलाना निज़ामुद्दीन साहब दोष बदोश हज़रत काजी साहब के इस कारवा में शामिल थे। ये इस इदारे ने इस मुल्क पर और अहले फ़िक्ह व फतावा पर वो एहसान किया है जिसका तस्करा अगर किया जाए तो किताबें दरकार होंगी। आज फ़िक़्हे इस्लामी के हवाले से जो इदारे और जो तहरीकें काम कर रही हैं और वहाँ नौजवान अफराद अपनी राय कील और अकूल के साथ पेश कर रहे हैं, ये एहसान है इस्लामिक फ़िक़्हे अकेडमी की उस तहरीक का। इसी तरीके से इस मुल्क में, बल्कि मुझे शुरू करना चाहिए था तहरीक सैयद अहमद शहीद से, उलमा सादिकपुर ने जिस तरीके से तहरीक सैयद अहमद शहीद को अपना दम और खम दिया, अपना खून दिया और उसकी आबियारी और तरक्की में जो अपना अपनी हिस्सेदारी दी उसे कौन फरामोश कर सकता है। फिर उसके बाद आज़ादी के बाद की जन तंजीमों का मैं हवाला दे रहा हूँ, उसमें दारुल मुसन्निफीन की तहरीक, तहरीक नदवतुल उलमा और हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद अली मुंगेरी रहमतुल्लाह अलैह ने जिस तरह तहरीक नदवा की बुनियाद रखी और अहले इल्म के दरमियान एक दानिशमंदों के काफले की तामीर की कामयाब कोशिश की, उसकी नज़ीर हिंदुस्तान की तारीख में कोई दूसरी नहीं मिलती। इसी तरीके से ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल है और इस मुल्क में मुसलमानों के इंटेलेक्चुअल्स का एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म इंस्टीट्यूट ऑफ ऑब्जेक्टिव स्टडीज़ है। ये सब इदारे वो हैं जो अहले बिहार ने पूरे मुल्क को अता किए। और अगर आप तहरीकों इल्मी और एकेडमिक्स का जायज़ा लेंगे तो दारुल मुसन्निफीन को उठाकर देखें, अल्लामा शिबली उसके खाका सास थे लेकिन उन खाकों में रंग भरा अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह ने, जनाब सबाहुद्दीन अब्दुल रहमान रहमतुल्लाह ने और इन जैसे बहुत से लोगों ने, तो ये एक रोशन तारीख रही है। मौना शिबली कह रहे थे अलीगढ़ और मज़ाहिर और ये हमारे यहाँ नहीं है, लेकिन बात यह है कि हमने इस मुल्क को इतनी कदावर और इतनी ताकतवर तंजीमें अता की हैं कि आज मिल्लत का कारवां उन्हीं के साए में रवा दवा है। इसलिए अपने इदारों की कदरदानी कीजिए और ख़ास तौर पर जिसका मैं जिक्र करना चाहता हूँ वो ये है कि आज इमारत शरिया इन चंद रियासतों में यहाँ कायम है, लेकिन इसी फिक्र इमारत से इंस्पायर होकर हिंदुस्तान के मुख्तलिफ खित्तों में इमारत शरिया का निज़ाम कायम किया गया। आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तहत गालिबन 250 से ज़्यादा दारुल कज़ा काम करते हैं। ये जो फ़िक्र कज़ा है ये हज़रत मौलाना अबुल मोहसिन सज्जाद की अता है, उन्हीं के खाकों को आज आप जगह जगह पर रंग भरते देख रहे हैं। और यही नहीं, मैंने साउथ अफ्रीका, अमरीका, कनाडा और मुख्तलिफ मुल्कों के सफ़र में देखा कि वहाँ के उलमा यहाँ के निज़ाम इमारत को, निज़ाम कज़ा को, फ़िक्ह अकेडमी के निज़ाम को, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तौर तरीक़ों को देख कर फॉलो करना चाहते हैं और इसके नक्श कदम पर चलना चाहते हैं। इसलिए अजीज नौजवानों और बुजुर्गों, ये जो मिल्लत का कीमती असासा है ये हमारा अपना असासा है, इसे जाय होने से हम जाय होने से बचाएं, इसको ताकत बहम पहुंचाएं और हर तरह की शोरिश और साजिश से हम अपने इन इदारों की हिफाजत करें। आखिरी बार मौलाना हजरत मौलाना अबुल मोहसिन सज्जाद ने जो रहनुमा उसूल तैयार किए थे उसी खाके की एक तस्वीर आपको ये इमारत शरिया और सबसे मुनज्जम तस्वीर है। उस तस्वीर में एक तरफ दावत इल्लाह का उनसर शामिल था, दूसरी तरफ अल्लाह के कानून को अल्लाह की ज़मीन पर नाफिज करने का उसूल शामिल था और तीसरी तरफ इंसानों की खैर और भलाई और उनकी फलाह बहबूद के तमाम मशरूआत और प्रोजेक्ट्स उसमें शामिल थे।
हमें ऐसे कॉम्प्रहेंसिव और ऐसे जामे निज़ाम, निज़ाम ज़िंदगी और निज़ाम हाय इदारे की ज़रूरत है। इसलिए हम बहसियत उम्मत और बहसियत फ़र्द कुरान मजीद की इस आयत को अपने पेशे नज़र रखें। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने आयत आपके सामने तिलावत की कि उससे बेहतर किसकी बात हो सकती है, मिम्मन दअ इलल्लाह, जो अल्लाह की तरफ दावत है। मुझे बड़ी खुशी हुई, हज़रत मौलाना निज़ामुद्दीन साहब अलैहि रहमा की इस किताब और उनके खुतबात को मैं पढ़ रहा था, उन्होंने दो मकामात पर बड़ी शिद्दत के साथ, इसरार के साथ ये बात कही कि जो लोग अहले इफ्ता हैं और फ़िक्ह फतावा से दिलचस्पी रखते हैं, वो ये ना समझें कि फतवा नवेसी के बाद दीन की खिदमत का दायरा आपका बंद हो चुका या ख़त्म हो चुका, बल्कि आपकी ज़िम्मेदारी उससे आगे बढ़कर है। और वो ज़िम्मेदारी है अल्लाह के इस दीन, अल्लाह के इस पैगाम को लेकर इंसानों तक पहुँचाना और उन्हें सूए हरम ले जाने की जद्दोजहद करना। गोया दीन की दावत का फरीज़ा इन कुज़ात से है, इन मुफ्तियों से है, इन अहले इफ्ता और उलमा से है। इसलिए हमें इसको अपनी तरजीहात में शामिल रखना होगा। हम एक ऐसे दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं जबकि वो मजहब, वो इज्म और वो तहजीब जिसका अपना कोई महजब वजूद नहीं है। और सूरत हाल ये है कि कभी गौमूत्र को पीने की दावत दी जाती है और कभी गोबर स्नान किया जाता है। आज ये लोग अपने महजब और तहजीब को लेकर पूरी दुनिया तक पहुंच रहे हैं, आलम अरबी पर दस्तक दे रहे हैं और शिर्क कुफर के मैखाने हमारे आलम इस्लाम के कल्ब में कायम किए जा रहे हैं और पूरी दुनिया को दावत दी जा रही है कि इस तहजीब को कबूल किया जाए, इस मजहब को एक्सेप्ट किया जाए। एक ऐसे वक्त में अहले इस्लाम जो दुनिया की सच्ची किताब अपने पास रखते हैं, जो अंबिया के दीन के हकीकी वारिस हैं, जो सही दीन के मुत्तबे और पैरोकार हैं, क्या उनकी ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो इस्लाम की दावत के फरीजे को लेकर, तारुफ इस्लाम की जिम्मेदारी को लेकर उठ खड़े हों? ये हमारा मनसबी और ईमानी फरीजा है। وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا। दूसरी बात अल्लाह ने कही कि नेक अमाल किए। नेक अमाल का क्या मतलब है? नेक अमाल में इबादत भी है, रियाजत भी है, जिक्र तलावत भी है, लेकिन नेक अमल का ये सिलसिला यहीं पर ख़त्म नहीं होता। नेक अमल साले, इमाम राजी को उठा कर देखिए, बुकाई को उठा कर देखिए, इन सब ने ये बात लिखी है कि नेक अमल से मुराद है हर वो काम जिससे अल्लाह की बंदगी हो या बंदगान खुदा की खैरखाही हो, ये सब का सब अमल साले में शामिल है। हमने और ख़ास तौर पर दीनी इदारों ने अपने दायरे कार को, अपनी चार दीवारियों को, अपने मकासद और ऑब्जेक्टिव्स को बहुत महदूद कर रखा है। इसे कुशादा कीजिए और कुरान की रोशनी में अमल खैर के जितने काम और कारनामे हो सकते हैं उन सब की जिम्मेदारी हम अपने हाथ लें। सबीले हमारी मस्जिदों पर लगें, हमारे यहाँ गरीबों और यतीमों के आसरे बनाए जाएँ, उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ये इदारे अपनी जिम्मेदारी निभाएँ। और आखिरी बात, वकाल इन्नी मिनल मुस्लिमीन, और कहे कि बेशक मैं तो मुसलमानों में से ही हूँ। जब मैं तालिबे इल्म था, ये आयत पढ़ता था, इसकी आयत और तफसीर हमें समझ में नहीं आई, लेकिन आज जब जिस मुआशरे में हम और आप जिंदगी गुजार रहे हैं उसे देखा, तब इसकी असल ताबीर और तफसीर समझ में आई। एक इंसान जो अल्लाह के दीन की तरफ दावत भी दे रहा है, अमल साले भी कर रहा है, तो क्या ये ज़रूरत रह जाती है कि वो अपनी आइडेंटिटी को प्रूफ करे और कहे कि मैं मुसलमान हूँ? इसकी ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन असल में इस आयत का ताल्लुक उस दौर से है जब अल्लाह के कलमे का जिक्र करना, दीन के शायर के साथ जीना और अपनी दीनी शनाख्त के साथ रहने को शर्मार का जरिया बना दिया जाए, जहां मुसलमानों को उनकी दीनी शनाख्त के बुनियाद पर मॉबलिंचिंग की जाए, जहां मुसलमानों की दीनी शनाख्त उनसे छीनी जाए और मीडिया और बुलहबी मीडिया के जरिए से उनके दीन पर सुबह शाम बरहना गुफ्तारी की जाए, दुश्नाम तराजी की जाए, शर्मार का उन्हें एक असासा बना दिया जाए, ऐसे हालात में हम एक ऐसी नस्ल तैयार करें जो नस्ल पूरे फख्र के साथ, पूरे गर्व के साथ, पूरे शऊर और कॉन्शियसनेस के साथ ये बात कहे कि मैं सिर्फ मुसलमान हूँ, मुसलमान के सिवा मेरी कोई दूसरी शनाख्त नहीं है। यही पैगाम है इमारत शरिया का, हज़रत मौलाना निज़ामुद्दीन का और तमाम बुजुर्गों की तालीमात का। हादा सल्लल्लाहु अलैहि सैयदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम।
उठ के अब बसवे जहाँ का और ही अंदाज है, मशरिक़ व मग़रिब़ में तेरे दौर का आगाज है। जब लोग मायूसी के शिकार होने लगते हैं और उन्हें लगता है कि ये दुनिया उन्हें हज़म करना चाहती है, ऐसे हालात में हौसला मंदी का पैगाम हमें ये सबक देता है कि आज के हालात भी इस काबिल हैं कि अगर हम अपनी पहचान शनाख्त के साथ खड़े हो जाएं तो न सिर्फ हमारा वजूद मुस्तकम होगा बल्कि दुनिया को भी हम इस्लाम के अमन और शांति का पैगाम आसानी के साथ पहुंचा सकते हैं। इमारत शरिया के अजमत पे अहमियत पर गुफ्तगू हो रही थी। आप सबको मालूम है कि वो तासुर जो इस मुल्क हिंदुस्तान के उस बड़े आलिम रब्बानी ने इमारत शरिया के रजिस्टर पर देख कर लिखा था कि ये इमारत शरिया जिस नक्शे पर इमारत के बुजुर्गों ने कायम किया है, मेरा यकीन है कि मुगलिया सल्तनत के जवाल और उस्मानिया सल्तनत के सकूत के बाद आज जब मुसलमान हुकूमत की कुव्वत से महरूम है, आइंदा तारीख में कभी भी अगर जमाम हुकूमत मुसलमान के हाथ में आएगी तो उसका नक्शे अमल वही होगा जो इमारत शरिया के बुजुर्गों ने तैयार किया है। ये इमारत शरिया के वजूद उसकी अजमत पर वो महर है जिसको हम ये समझ सकते हैं कि आला बिन हाजी नबूवा खिलाफत की वो तस्वीर है। अल्लाह आज न कल जब ऐसा सूरज तुलू करेगा तो यकीनन इमारत शरिया के नक्शे अमल पूरी मिल्लत की रहनुमाई करेगा जो ताज पहनने वालों के लिए भी रोशन मीनार के लिए रोशन तौर पर उनकी ज़िंदगी को मुनव्वर करने के लिए काफ़ी होगा। हमारे दरमियान इस तमाम सेमिनार के मुकम्मल प्रोग्राम के रूए रवा और मौलाना निज़ामुद्दीन फाउंडेशन के जिम्मेदार जिनका कल्ब जिगर पहले दिन से लेकर आज तक ये तमाम प्रोग्राम को कामयाब बनाने में लगा हुआ है, मोहतरम जनाब मौलाना अब्दुल वाहिद साहब नदवी, जिनके बारे में कि आप ये सब कह सकते हैं कि उन्होंने अपने वालिद मोहतरम के उन हयात और उनके कारनामों को एक तारीखी पहलू देने के लिए जो कोशिशें की हैं वो हर तरह काबिल मुबारकबाद हैं। बाप का इल्म अगर बेटे को असबर न हो फिर कसर काबिल मीरास क्यों करो। मैं मौलाना को दावत देता हूँ कि आप माइक पर तशरीफ़ लाएँ और कुछ गुजारिशात आपके सामने रखें।